ये बेड आपको मरने नहीं देगा। मजाक से हटके ऐसा कहना है साइंटिस्ट और इस बेड के इंजीनियर्स का। ये है अर्थक्वेक बेड। जब बहुत ही खतरनाक भूकंप आता है तब ये बेड वाइब्रेशन को फील करके खुलता है और आपको अपने अंदर समा लेता है। ये इतना मजबूत है कि हजारों किलो वेट से नहीं टूटेगा, खतरनाक आग से नहीं जलेगा। इसके अंदर कुछ दिन गुजारने के लिए भी खाना पीना मौजूद है, दूध दही फलाना ढिकाना सब कुछ। लेकिन इसके अंदर टॉयलेट कैसे जाएंगे वो जानने से पहले अगर आप कोई AI रोबोट नहीं हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो एक इंसान है, AI रोबोट नहीं। वेल, इसके बारे में मुझे ज्यादा डिटेल इंटरनेट पर नहीं मिली। बाकी मुझे लगता है खाली बोतल में ही काम चलाना पड़ेगा। क्या इमरजेंसी के लिए ये बेड सही है या नहीं, नीचे कमेंट्स में